बनाने जा रही हूँ अदरक की चॉकलेट। प्लीज मेरे साथ जुड़े रहिए। स्टार्ट करते हैं। गैस को स्लो रखिए और उसमें थोड़ा सा घी डाल दीजिए। घी गर्म हो जाए उसमें हम डालेंगे गुड़। गुड़ को मेल्ट होने दीजिए। आप लोग देख सकते हो लगभग मेल्ट हो चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे अदरक पिसा हुआ, जो मैंने मिक्सचर में पीस लिया था। आप लोग कम भी डाल सकते हो, मैं ज्यादा डालती हूँ। और इसे मिक्स कर लीजिए। गैस को स्लो ही रखिए। साथ ही में हम ऐड करेंगे इसमें हल्दी 1 चम्मच, काली मिर्ची 1 चम्मच और थोड़ा फ्लेवर के लिए इलायची पाउडर और दालचीनी पाउडर। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और गुड़ को मेल्ट होने दीजिए। ये बहुत ही एंटी इन्फ्लेशनरी रेसिपी है। प्लीज़ अपने बच्चों को और आप खुद भी खाइए इसे, क्योंकि आजकल इतने वायरस आ रहे हैं, पूछो ही मत। सर्दी खांसी में कितना आप दवा दोगे, तो एज अ नेचुरल दवा भी आप देते जाइए। अब इसे कड़क करना है, थोड़ा ड्राई करना है, तब तक पकाना है। आप लोग देख सकते हो, ये देखिए ये बैटर थिक भी हो गया है और कढ़ाई से ऐसे साइड में छूट रहा है। ये देखो एकदम स्लोली गिर रहा है, मतलब ये एकदम राइट टाइम है। अब इसे गैस को बंद कर दीजिए और इसे हम मोल्ड में ट्रांसफर करेंगे, नहीं तो कोई प्लेट में ग्रीस करेंगे। अगर आपके पास मोल्ड है उसमें आप घी लगा दीजिए, बैटर लीजिए और ऐसे पोर कर दीजिए, डाल दीजिए उसमें। वैसे हम फ्रीज कर देंगे। मैंने इसे 3 घंटे के लिए फ्रीज किया था। ये एकदम अच्छे से सेट हो गई है और निकाल भी दिया है। अगर आपके पास मोल्ड नहीं हो तो इट्स ओके, आप कोई भी ऐसे ड्रॉप डाल सकते हो रैंडमली भी। ये मैंने कुछ साइड में पड़े थे तो मैंने वैसे भी किया है आपको दिखाने के लिए। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं ऐसी हेल्दी रेसिपी आपको आगे बताती रहूँगी।